मैं आया हुआ हूँ अपने अस्पताल में, कोई राजनीतिक टिप्पणी अस्पताल संबंधी एक सवाल मंत्री जी, आपका बहुत बढ़िया अस्पताल है, हर तरह का सुविधा, ऑपरेशन थिएटर भी प्राइवेट से बढ़िया, बावजूद यहाँ दलाली प्रथा बहुत ज्यादा, इसलिए मैं देख रहा था, वहाँ देखिए लिखा हुआ है दलालों से सौदा। लिखा हुआ है, लेकिन डॉक्टर ही यहाँ से नहीं, ये मैंने ही लगवाया और इसीलिए कि जनता जागरूक हो। और आप लोगों से भी अपील करूंगा कि जनता को थोड़ा और जागरूक। आस पास के कोई निजी अस्पताल है सर, उनके द्वारा यहाँ से मरीजों